हेलो, गुड मॉर्निंग। आज यहाँ बारिश हुई है पहाड़ में। ये है यहाँ का सुहाना मौसम। देयर इज़ मैंगो ट्री। दिस इज़ माय गार्डन। स्मॉल स्मॉल। तुलसी के पेड़ की कटिंग कर दी हमने, तुलसी माता। ये तुरई की बेल, तुरई की सब्जी। ये है पत्ते, केले के पेड़, गडेरी की सब्जी। और वो छोटा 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 केला अभी स्टार्ट हो रहा है लगना, अभी बहुत छोटा है। ये नींबू का पेड़, ये भी मैंगो का ही है। आम आम, ये देखिए कितनी बारिश हो रही है यहाँ पे। देखेंगे नीचे पूरा पानी हो गया है खेत में।